में आपका स्वागत है बड़े भाई। ये टायर है ना 710 नंबर है, देख सकते हैं आपके सामने है टायर। एक गुड्डी आ जाता है, एक गुड्डी आ जाता है। दोनों में से आप सभी को कौन सा पसंद है? ये 600 नंबर है, 655 आर 26 26.5 का रिम साइज है। आर का मतलब रिम साइज होता है। रेडियल टायर है, तो स्टील बेल्टेड कंपनी अलायंस। तो बड़े भाई ऐसे बने रहिएगा हमारे में ब्लॉग में। अभी हम पुराना टायर दिखाएंगे ट्रैक्टर का, ऐसे बने रहिएगा। तब तक हम दिखा देते हैं। अरे ये 710 नंबर है बड़े भाई, ये भी दिखा देते हैं। अलायंस कंपनी 710 देख सकते हैं, 710 50 आर 22.5। इनका जो रिम साइज है 22 इंच है। अलायंस देख सकते हैं बड़ा भाई आपके सामने सब कुछ। डिज़ाइन देखिए कितने अच्छे हैं। तो साइड से भी दिखा देते हैं। ये सांप गुड्डी है, इनको सांप गुड्डी बोलते हैं। जो पहले वाला दिखाया वो बर्फी गुड्डी है। देख लीजिए बड़े भाई, ये बर्फी गुड्डी है। ये 600 नंबर है। इनका डिज़ाइन देखिए कितना अच्छा लग रहा है साइड से। देखिए बीच वाला जो गुड्डी है वो बर्फ़ जैसा है ना, इसीलिए बोलते हैं इनको बर्फ़ी गुड्डी। इनमें रोटेशन नहीं होता है, जिधर मर्जी फिटिंग कर दो। ना इसमें होता है ना वो टायर में होता है। बड़े भाई 750 नंबर टायर दिखा देते हैं। ये जितने लगे हुए हैं ना खड़े खड़े टायर, हॉकी गुड्डी, ये 750 नंबर है। अभी हम दिखाएंगे पुराना टायर ट्रैक्टर का, बिका हुआ टायर है। बड़े भाई देखिए अलायंस कंपनी का है, 710 50 22.5। तो अभी टायर अंदर में लग रहा है। सभी टायर नए हैं, ये अभी नवा टायर दिखा रहा हूँ। पुराना टायर अभी हम दिखाएंगे ट्रैक्टर में। बड़े भाई ये भी आपको बताए थे, अगली ब्लॉग में दिखाएंगे। इनका साइज है 460 70 आर 24 17.5 एल का मतलब लोडिंग वाला टायर। आर 24 ते लोडर का दूसरे का है, जो क्रेन नहीं होता है उनका है। तो ये बड़े भाई को भी सपोर्ट करें। सभी बिहार से मिस्त्री आए टायर फिटिंग करने वाली। देखिए बड़े भाई गिरन ट्रैक्टर है, न्यू हॉलैंड। ट्रॉली में टायर है पुराना, बिका हुआ टायर है। ऐसे बने रहिए हमारे ब्लॉग में। बिका हुआ है, इनके ऊपर मार्का लगा हुआ है। बहुत अच्छे अच्छे टायर खरीदते हैं। सभी साइज है इसमें। मार्का है सुशील का। ये लोकल टायर हुआ, इनके ऊपर फोर्ड लिखा हुआ है ना, 12/4/28 लोकल टायर है। ये सभी टायर बिक गया, अब नई टायर ही मिलेगा, जाएगा ये गाड़ी में भर के नासिक। ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। जो ट्रॉली में टायर है वो भी अलायंस का 1020 अपना खुद का ट्रॉली है। देखिए गिरन लिखा हुआ है, तो अलायंस का टायर है। 1020 ट्रेलर, 2 टैप हैवी ड्यूटी अलायंस।
यहाँ लिखा हुआ है फॉर एग्रीकल्चर ट्रेलर यूज ओनली। इनका गुड्डी दिखाई देंगे, बहुत घना लोडिंग करते हैं इनके ऊपर, कहीं नहीं जाता है। टायर मजबूत होता है, ट्रॉली भी मजबूत है। ट्रॉली कहाँ का बना हुआ है वो भी दिखा देते हैं। मार्का लगा हुआ है PAW। देखिए मार्का लगा हुआ है, बिक गया है ना टायर। गुडियर कंपनी का है, 11/2/24। बड़े भाई इनके ऊपर जो सीरियल नंबर है ये वाला है सीरियल नंबर। तो ये 3619 जो लिखा हुआ है ये मॉडल होता है। 36 एतबार देख लीजिए कौन सा महीना जाता है। एक महीने में 4 एतबार होता है। तो 2019 में बना हुआ है टायर R1। इनमें कौन कौन साइज है, सभी साइज है। सभी बिका हुआ है, सभी के ऊपर मार्का लगा हुआ है। 8/18 सीएड का भी है। देखिए बड़े भाई इसके ऊपर 6/15 लिखा है, 2015 मॉडल है। 6/15 6 कह लो, ये फरवरी में है ना, 2015 में बना हुआ है। सीएड का टायर है। आसुष्मान 8/18। ऐसे हमारे वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर रखें। नया पुराना टायर हम दिखाते रहते हैं। सभी कंपनी का टायर मिलेगा यहाँ पर। गिरन टायर सर्विस, नवांशहर, पंजाब, इंडिया। ट्रॉली में लोडिंग है अभी टायर। कहीं देखे थे ट्रॉली में लोडिंग? आज हमें दिखा रहे हैं इस ब्लॉग में। वीडियो एंड तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। लाइक शेयर सब्सक्राइब